इतिहास जो चले लेखनी और रचे इतिहास। माँ बागेश्वरी है यही मेरी आस, माँ बागेश्वरी है यही मेरी आस। जो चले लेखनी और रचे इतिहास, है पूरा विश्वास छोड़ूंगा ना प्रयास। है पूरा विश्वास छोड़ूंगा ना प्रयास। है यही मेरी आस, है यही मेरी आस, है यही मेरी आस, है यही मेरी आस। पुस्तक हाथ सजे वीणा साज सजे, पुस्तक हाथ सजे वीणा साज सजे। आसन हो कमल और संग हो मराल, आसन हो कमल और संग हो मराल। मिले चरणों की धूल मिटे मन की प्यास। है यही मेरी आस, है यही मेरी आस, है यही मेरी आस, है यही मेरी आस। माँ बागेश्वरी हो लेखनी में जो वास, माँ बागेश्वरी हो लेखनी में जो वास। अमर हो ये रचना रहे दिल के पास, माँ बागेश्वरी हो लेखनी में जो वास। अमर हो ये रचना रहे दिल के पास। जीते जी ही रचूं या मरते दम हो प्रयास, जीते जी ही रचूं या मरते दम हो प्रयास। है यही मेरी आस, है यही मेरी आस, है यही मेरी आस, है यही मेरी आस। और मेरी रचना माँ शारदे के चरणों में समर्पित थी। इसके साथ ही मैं बाबा वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग की भूमि से हूँ और मैं अपनी स्वरचित गीत शिवजी के चरणों में समर्पित करना चाहता हूँ कि पूर्वोत्तरे प्रज्वलिका निधाने सदा वसंतं गिरिजा समेतं सुराराधित पाद पद्मं श्री वैद्यनाथं तमहं नमामि। श्री वैद्यनाथं तमहं नमामि। और इसके साथ ही मैं अपनी रचना जिसका शीर्षक है तेरी डमरू की धुन, मैं आप सभी को समर्पित करता हूँ, जिसके बोल हैं तेरी डमरू से है भोले ये धुन कैसी जो आती है। बहुत बहुत धन्यवाद, आभार सर, मास्टर इस मंच के संस्थापक आदरणीय मास्टर रामजी लाल वर्मा सर, मैं हृदय तल से आपका आभार व्यक्त करता हूं। और इसके साथ ही मैं अपनी रचना शिवजी के चरणों में समर्पित करता हूं, जिसका शीर्षक है तेरी डमरू की धुन और जिसके बोल हैं कि तेरी डमरू से है भोले ये धुन कैसी जो आती है। साथ ही इस पटल पे मौजूद आप सभी विद्वतजनों एवं विदुषियों का मैं हृदय तल से, हृदय की गहराइयों से आभार व्यक्त करता हूं कि आप अपना कीमती एवं महत्वपूर्ण समय देकर इस पैनल पे मौजूद हैं। साथ ही सभी सुधी श्रोताओं का भी मैं आभार व्यक्त करता हूं एवं उन्हें हृदय तल से नमस्कार करता हूं, उन्हें वंदन करता हूं कि आप अपना महत्वपूर्ण समय देकर इस पैनल पे मौजूद हैं, सुन रहे हैं। और बाद में भी जो सुनेंगे मैं उन्हें भी अपने दिल से वंदन करता हूं, नमन करता हूं। तेरी डमरू से है भोले ये धुन कैसी जो आती है। तेरी डमरू से है भोले ये धुन कैसी जो आती है। तू ही जाने ये धुन कितना, तू ही जाने ये धुन कितना है बाबा मुझको
भाती है। तेरी डमरू से है भोले, तेरी डमरू से है भोले, ये धुन कैसी जो आती है। तू ही कन कन बसे भोले, इस अंतर मन बसे भोले। तू ही कन कन बसे भोले, इस अंतर मन बसे भोले। तेरी डमरू की धुन भोले, तेरी डमरू की धुन भोले, सारी सृष्टि नचाती है। तेरी डमरू से है भोले, ये धुन कैसी जो आती है। तू ही जाने ये धुन कितना, तू ही जाने ये धुन कितना, हे बाबा मुझको भाती है। और दूसरा अंतरा है, मेरे मन में बसो भोले, अंतर तम बसो भोले। मेरे मन में बसो भोले, अंतर तम बसो भोले। तेरी डमरू की धुन भोले, तेरी डमरू की धुन भोले, मेरे कष्टों को हरती है। तेरी डमरू की धुन भोले, मेरे कष्टों को हरती है। तेरी डमरू से है भोले, ये धुन कैसी जो आती है। तू ही जाने ये धुन कितना, तू ही जाने ये धुन कितना, हे बाबा मुझको भाती है। और इसी के साथ ही मैं इस पैनल पे मौजूद आदरणीय नितिन कुमार जी का मैं हृदय तल से आभार व्यक्त करता हूं, उनका हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूं कि आप इस पटल पे मौजूद हो चुके हैं। साथ ही आप सभी साहित्य साधकों, मनुष्यों एवं विदुषियों का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। इसके साथ ही मैं अपनी रचना जिसका शीर्षक है गरीबी की दास्तां, मैं आप सभी को समर्पित करता हूं। मैं तपने की आदत सी हो गई है, और ये गरीबी है, और ये गरीबी उस समस्या को कहते हैं जिसमें व्यक्ति अपने जीवन की मूलभूत आवश्यकता जो हमारा रोटी, कपड़ा और मकान है वो पूरा करने में असमर्थ होता है। और मेरी ये रचना, मेरा ये व्यंग अमीरी और गरीबी की खाई के बीच में है, मैं समर्पित करता हूँ। आप अपना आशीर्वाद प्रदान करें कि ना जाने क्यों धूप में तपने की आदत सी हो गई है, पसीने में डूबे रहने की आदत सी हो गई है। ना जाने क्यों धूप में तपने की आदत सी हो गई है, पसीने में डूबे रहने की आदत सी हो गई है। जेठ की तपती दोपहरी में जब वो भागते घरों की ओर, जेठ की तपती दोपहरी में जब वो भागते घरों की ओर, जब पंखे और कूलर की नमी में चैन पाते लोग, तब भी मैं पत्थर तोड़ रहा होता, उस वक्त भी ईंटें जोड़ रहा होता। तभी तो कहता हूँ कि न जाने क्यों धूप में तपने की आदत सी हो गई है, न जाने क्यों भूखे रहने की आदत सी हो गई है, न जाने क्यों भूखे रहने की आदत सी हो गई है, पसीने से सनी रोटी खाने की आदत सी हो गई है। न जाने क्यों भूखे रहने की आदत सी हो गई है, पसीने से सनी रोटी खाने की आदत सी हो गई है। जब व्यंजनों और पकवानों का वो स्वाद ले रहे होते, जब व्यंजनों और पकवानों का वो स्वाद ले रहे होते, जब रेस्तरां में थालियों में वो व्यंजनों को छोड़ रहे होते, तब भी मैं भूखा जोड़ रहा होता, सूखी रोटियां तोड़ रहा होता। तभी तो कहता हूँ कि अब तो सूखी रोटी खाने की आदत सी हो गई है, अब तो सूखी रोटी खाने की आदत सी हो गई है। मैं
स्वागत करता हूं आदरणीय नरेश ठाकुर जी का। इस मंच पे आप मौजूद हो चुके हैं, आपका हार्दिक हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। और आगे है कि आप तो सूखी रोटी खाने की आदत सी हो गई है। दूसरा है कि ना जाने क्यों जमी पे सोने की आदत सी हो गई है, ना जाने क्यों जमी पे सोने की आदत सी हो गई है, बिन बिछावन और गद्दे के सोने की आदत सी हो गई है। जब सोते वो मोटे गद्दे और लिहाफों में, जब सोते वो मोटे गद्दे और लिहाफों में, जब सोते वो दीवान और पलंगों में, तब भी मैं जमी पे सो रहा होता, घास फूस और पत्तों को बिछा रहा होता। तभी तो कहता हूँ कि न जाने क्यों जमी पे सोने की आदत सी हो गई है, न जाने क्यों धूप में तपने की आदत सी हो गई है, न जाने क्यों धूप में तपने की आदत सी हो गई है। बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार सर कि आप अपना महत्वपूर्ण एवं कीमती समय दे करके इस पटल पे मौजूद है। मैं हृदय तल से आप सभी का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूँ। साथ ही मेरी जो अगली रचना है जिसका शीर्षक है उठो भारत के शेर, ये भी एक गीत है और गीत के माध्यम से मैं आपको समर्पित करता हूँ, जिसके बोल हैं कि हम सभी जानते हैं कि हम सब चैन से तभी सो पाते हैं जबकि हमारे लिए कोई ना कोई बॉर्डर पे बेचैन है, कोई ना कोई हमारी सुरक्षा कर रहा होता है, हमारी रक्षा कर रहा होता है, तब हम यहाँ अपने घरों में चैन की नींद सो पाते हैं। और मेरी ये पंक्तियाँ उन्हीं जांबाज वीरों के नाम है, मैं उन्हें समर्पित करता हूँ, जिसका शीर्षक है उठो भारत के शेर और जिसके बोल हैं, उठो भारत के शेर जगो एक बार पुनः हुंकार भरो, उठो भारत के शेर जगो एक बार पुनः हुंकार भरो, दुश्मन की सेना को अब की रावी के उस पार करो, उठो भारत के शेर जगो एक बार पुनः हुंकार भरो, दुश्मन की सेना को अब की रावी के उस पार करो, दुश्मन की सेना को अब की रावी के उस पार करो। शौर्य की गाथा है भारत, हम सब की माता है भारत, भारत का कोई जोड़ नहीं, वीरों का कोई तोड़ नहीं, भारत के वीर सपूतों का सारे मिल सम्मान करो, भारत के वीर सपूतों का सारे मिल सम्मान करो, उठो भारत के शेर जगो एक बार पुनः हुंकार भरो, उठो भारत के शेर जगो एक बार पुनः हुंकार भरो, दुश्मन की सेना को अब की रावी के उस पार करो। और दूसरा बंद है कि भारत की है शान तिरंगा, भारत का है मान तिरंगा, भारत की है शान तिरंगा, भारत का है मान तिरंगा, है अपना अभिमान तिरंगा, हम सब की है जान तिरंगा, शान तिरंगे की खातिर, शान तिरंगे की खातिर आन पड़े बलिदान करो, उठो भारत के शेर जगो एक बार पुनः हुंकार भरो, उठो भारत के शेर जगो एक बार पुनः हुंकार भरो, दुश्मन की सेना को अब की रावी के उस पार करो, दुश्मन की सेना को अब की रावी के उस पार करो। बहुत बहुत धन्यवाद और आभार सर। जय हिंद, जय भारत। और मेरी ये रचना उन वीर जांबाज सैनिकों के नाम थी। मैं अपनी रचना जिसका शीर्षक है बचपन का सफर मैं आप सबको समर्पित करता हूँ। निश्चित रूप से हमारी सभी अवस्थाओं में बचपन की जो अवस्था है निश्चित रूप से वो स्वर्णिम समय है मनुष्य के जीवन का। और बचपन की जो स्मृतियां हैं शायद आजीवन हमारे इस मानस पटल पे रहती हैं। वो
अपने साथियों के साथ खेलना, उनसे झगड़ना, लड़ना, बातें करना, बाकी जितनी भी रोमांचित कर उनकी जो जब भी याद आती है उनकी, तो निश्चित रूप से हमें रोमांचित कर देती है। और वो जो अवस्था हमारी, वो जो चिंता मुक्त जीवन है, मैं उसी को वर्णन करने का प्रयास किया हूँ। मैं कोशिश करता हूँ, मैं आप सभी के आशीर्वाद की आकांक्षा है। जिसका शीर्षक है बचपन का सफर, और जिसके बोल हैं कि बचपन वाला वो सफर था कितना सुहाना दोस्तों, बचपन वाला वो सफर था कितना सुहाना दोस्तों, अब तो वो भी लगने लगे बचकाना दोस्तों। बचपन वाला वो सफर था कितना सुहाना दोस्तों, अब तो वो भी लगने लगे बचकाना दोस्तों। तोंद बढ़ी, मूछें खड़ी, चेहरा भी खामोश दोस्तों, लड़ते झगड़ते भी लगे मन भावन दोस्तों। जिंदगी के वो दिन थे कितने पावन दोस्तों, लड़ते झगड़ते भी लगे मन भावन दोस्तों। बचपन वाला वो सफर था कितना पावन दोस्तों। दूसरा है कि सबके मुकद्दर में लिखी अपनी मंजिल थी दोस्तों। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है और हम सब विद्यालय से महाविद्यालय और फिर अपने अपने कामकाज के दौरान कहीं ना कहीं नौकरी पैसे की चिंता में सारे बिछड़ चुके होते हैं साथी, और मैं उन्हीं को ये बातें समर्पित कर रहा हूँ अपने साथियों को कि सबके मुकद्दर में लिखी अपनी मंजिल थी दोस्तों, हम यहाँ वो वहाँ और न जाने कहाँ कहाँ दोस्तों। सबके मुकद्दर में लिखी अपनी मंजिल थी दोस्तों, हम यहाँ वो वहाँ और न जाने कहाँ कहाँ दोस्तों। हो जहाँ में जहाँ, हो जहाँ में जहाँ रहना खुश वहाँ दोस्तों, ना मिल सको फिर भी याद आना दोस्तों, ना मिल सको फिर भी याद आना दोस्तों। ठिकाने में हो भले ही कितनी दूरी, ठिकाने में हो भले ही कितनी दूरी, दिल के कोने में मुझको बसाना दोस्तों। ठिकाने में हो भले ही कितनी दूरी, दिल के कोने में मुझको बसाना दोस्तों। बचपन वाला वो सफ़र था कितना सुहाना दोस्तों, बचपन वाला वो सफ़र था कितना सुहाना दोस्तों। अब तो वो भी लगे बचकाना दोस्तों, अब तो वो भी लगे बचकाना दोस्तों। व्यस्त रहना और मस्त रहना जरूरी है दोस्तों, व्यस्त रहना और मस्त रहना जरूरी है दोस्तों। मुस्कुराकर तो जीना जबरदस्त है दोस्तों, गम से बच के रहना यही दुआ है दोस्तों, गम से बच के रहना यही दुआ है दोस्तों। बचपन वाला वो सफ़र था कितना सुहाना दोस्तों, बचपन वाला वो सफ़र था कितना सुहाना दोस्तों। और मेरी ये रचना अपने उन दोस्तों को समर्पित थी। निश्चित रूप से इसके साथ ही मैं अपनी रचना जिसका शीर्षक है जल की कीमत कब समझेंगे, जो ये भी एक गीत है और मैं गीत के माध्यम से आप सभी को समर्पित करता हूं। जिसका हम सभी जानते हैं कि भले ही 2/3 हिस्सा जल का है, लेकिन पीने की आज भी समस्या है। आज भी हम पीने हर दिन प्रतिदिन ये जो पीने की पानी की किल्लत हम सभी झेल रहे हैं, ये इससे हम सभी अनजान नहीं है। जवाबदेही है, हमारी नैतिक जिम्मेदारी है। और मेरा ये जो गीत है इसी पे आधारित है, जिसका शीर्षक है जल की कीमत कब समझेंगे, मैं आप सभी को समर्पित करता हूँ। जिसके बोल हैं कि जल की कीमत कब समझेंगे हम पागल इंसान, जल की कीमत कब समझेंगे हम पागल इंसान। धरती जब ये हो जाएगी जल के बिना वीरान, जल की कीमत कब समझेंगे हम पागल इंसान। धरती जब ये हो जाएगी जल के बिना वीरान। जल से ही तो कल है बंदा, जल से ही तो कल है बंदा। मैं स्वागत करता हूं आदरणीय डॉक्टर शिवदत्त शर्मा जी सर का, जो इस पटल पे मौजूद हो चुके हैं और आशीर्वाद देने के लिए आदरणीय आप इस पटल पे मौजूद हैं। साथ ही इस पटल पे मौजूद आप सभी साहित्य सुधी साहित्य साधकों का मैं हार्दिक हृदय तल से हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूं और एवं आभार व्यक्त करता हूं कि आप अपना महत्वपूर्ण कीमती समय दे करके सुन रहे हैं। आप सभी साहित्यिक मनुष्यों को मैं हृदय तल से आभार व्यक्त करता हूं। जल की कीमत कब समझेंगे हम पागल इंसान। धरती जब ये हो जाएगी जल के बिना वीरान। धरती जब ये हो जाएगी जल के बिना वीरान।
जल की कीमत कब समझेंगे हम पागल इंसान। जल से ही तो कल है बंदा, जल से ही तो कल है बंदा, जल के बिना यहाँ कौन है जिंदा। जल से ही तो कल है बंदा, जल के बिना यहाँ कौन है जिंदा। जल ही हम सब के हैं जीवन, जल है निर्मल जल ही पावन। जल ही हम सब के हैं जीवन, जल है निर्मल जल ही पावन। बूंद बूंद में अमृत है, हर बूंद में इसके है प्राण। बूंद बूंद में अमृत है, हर बूंद में इसके है प्राण। जल की कीमत कब समझेंगे हम पागल इंसान। बूंद बूंद में अमृत है, हर बूंद में इसके है प्राण। जल की कीमत कब समझेंगे हम पागल इंसान। और दूसरा बंद है कि जल है तभी तो कल है बंदा, जल है तभी तो कल है बंदा, जल को कभी करो नहीं गंदा। जल है तभी तो कल है बंदा, जल को कभी करो नहीं गंदा। जल के बिना हलचल है जान, जल के बिना बचे नहीं प्राण। जल के बिना हलचल है जान, जल के बिना बचे नहीं प्राण। जल की शीतलता से होता तृप्त यहाँ इंसान। जल की शीतलता से होता तृप्त यहाँ इंसान। जल की कीमत कब समझेंगे हम पागल इंसान। जल की कीमत कब समझेंगे हम पागल इंसान। धरती जब ये हो जाएगी जल के बिना वीरान। धरती जब ये हो जाएगी जल के बिना सुनसान। जल की कीमत कब समझेंगे हम पागल इंसान। बहुत बहुत एवं धन्यवाद। इसके साथ ही मैं अपनी रचना जिसका शीर्षक है दीपक हूँ, मैं आप सभी को समर्पित करता हूँ। दीपक वाकई किसी परिचय का मोहताज नहीं है, भले ही वो दीपक बोलता है नहीं, लेकिन उसका प्रकाश जो है, दीपक जो जलता है उसका जो प्रकाश है वही उसका परिचय है। जो खुद भले ही अंधेरा रहता है लेकिन दूसरों को प्रकाशित करता है। और ये जो रचना है जिसका शीर्षक है दीपक हूँ, मैं आप सभी को समर्पित करता हूँ और मैं आप सभी का आशीर्वाद चाहूँगा। इसके बोल हैं कि पल पल जलता हूँ अंधेरों से मिलता हूँ, पल पल जलता हूँ अंधेरों से मिलता हूँ, न वो मेरा होता है न मैं उसका होता हूँ। पल पल जलता हूँ अंधेरों से मिलता हूँ, न वो मेरा होता है न मैं उसका होता हूँ। है कितना फासला है कितनी दूरी, है कितना फासला है कितनी दूरी, मालूम ही तो